जो चोर चोरी का गाड़ी लेकर जाते हैं आज उसका पापड़ बनेगा। आओ देखते हैं। मुझे लगता है यही वो गाड़ी, लेकिन उसे दिखाने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख। अरे गाइस, सच में पापड़ बन गया।